हेलो एवरीवन, हेलो वेलकम है आप सभी का राधा सोनी ब्लॉग चैनल में। लीजिए शाम का नाश्ता। हमने पनीर के मोमोज बनाए हैं आज, और सोयाबीन के भी। पनीर के बन गए, सोयाबीन के बन रहे हैं। कमेंट में ज़रूर बताना कैसे बने हैं। और ये सिलबट्टे पे चटनी बनाई है हमने, मिक्सर में नहीं पीसी है, सिल पे पीसी है। तो आप सब बताना कैसी बनी है चटनी और मोमोज। तो आप सब खाइए, कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसे बने हैं। थैंक यू सो मच सपोर्ट करने के लिए, वीडियो फुल वॉच करने के लिए। थैंक यू, बाय बाय।